आपल्याला इथून राजभवन आहे आपली शिस्त म्हणजे एकदम शिस्त धरून आपण हा कार्यक्रम पार पाडतोय या कार्यक्रमासाठी आपले सुशील भाऊ जाधव यांनी हो। जे वेळोवेळी आपल्याला सहकार्य केलं आणि खरोखर हे राजभवन ज्यांच्यामुळे आपण बघतो ज्यांनी मेहनत केली त्या मेहनतला के भाऊ

राष्ट्रीय होना चाहिए ऐसा संकल्प लेके हमारा छावा भारत क्रांति मिशन यानी आयोजित के लिए लिया ये कार्यक्रम में हमारे पवार साहब भी और सब लोग दिलवाड़े से चित्तौड़गढ़ से और राजनी से सब लोगों ने वो हमको ये रंग में हजारों संख्या से स्वागत किया राजस्थान में मध्य प्रदेश में भी हरियाणा में भी, भी हो रहे हैं और दिल्ली में भी, भी हो रहे आज जिसके वजह से हो रहे कि हमारे आदर्श हमारे महाराष्ट्र से आदर्श व्यक्ति माननीय हरिभू नाना बागडे इसके वजह से हो रही है और उसका समाज सेवा का ठोर पुरुष का आदर करना और संस्कार देने का काम हरिभव राना बागड़े हमारे सबके ऊपर किया है हम सभी के आज साथ लेके इधर आए हैं और किधर भी हमको हरिभव राना बागड़े इसके नाम पे हम लोग निकले थे राजे के नाम से हम लोग निकले थे तो किधर भी हमको कुछ तकलीफ हुआ नहीं और आगे भी जाएंगे अच्छा काम करेंगे इधर के लिए सब अधिकारी है सब सेवक है इसने भी बहुत अगली बार भी हेल्प किया और बहुत हमारा संदेश शिवाजी महाराज जयंती का संदेश भी अच्छा गया और पहली बार संभाजी महाराज जयंती ये सरकार ने जयंती का मान्यता दिया हमारे महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री पहले एकनाथ देवराव शिंदे साहब जिसने मान्यता दिया था और अभी के जो सीएम है देवेंद्र फडणवीस साहब उसने भी उसको आगे लेने के लिए हेल्प किया उसने भी मेहनत किया और सोलह चौदह जा, में जनवरी में तो हमारा बहुत बड़ा संकल्प था वो भी सीएम साहब ने वो संकल्प आगे लेने के लिए काम किया है आज हमारे उधर के सुशील भाव जाधव ये आपको सबको मार्गदर्शन करेंगे अभी थोड़ी देर में साहब आ रहे हैं उस तब खड़ा ही रहना थोड़ा गर्दी किसी के धक्का लगाना सिक्योरिटी का संभालना ये हमारा कर्तव्य है तो हमारे जानवर साहब थोड़ा बात करते हैं छत्रपति संभाजी महाराज के जन्म में नमन करते हुए मैं यहाँ उपस्थित सभी महाराष्ट्र से पधारे हुए हमारे आए हुए मेहमान कहूँगा और यहाँ का के समस्त स्टाफ आप सभी का इस शुभ अवसर मैं स्वागत करता हूँ एक छोटी सी बात है कि मनुष्य के जीवन में एक जो मूल्य स्थापित होता है कि हमारे जीवन में हम कैसे बने ये बहुत कुछ निर्भर करता है अपने पिता पिता पर से एक पुत्र, एक पुत्र पुत्री बहुत बातें सीखती है और छत्रपति संभाजी महाराज जो कि हमारे शिवाजी महाराज के पुत्र थे निश्चित ही आपके रग रग में आपके खून में जो मौलिकता और नैतिकता है ये शिवाजी महाराज की देन है और शिवाजी महाराज के आदर्शों को आपने इतना अपनाया कि हम लोगों ने अभी देखा शायद बहुत लोगों को नहीं पता था कि हिंदुत्व के लिए उसकी रक्षा के लिए इन्होंने अपने प्राणों का नछावर कर दिया लेकिन उस धर्म को नहीं छोड़ा क्यों क्योंकि उनके मूल्य ही ऐसे थे उन्होंने जो सीखा था अपने पिता से जब पिता हिंदुत्व के लिए हिन्दू स्वराज्य के लिए इतना संघर्ष कर सकता है तो पुत्र क्यों नहीं और इतनी यातनाओं के बाद भी उन्होंने एक बहुत बड़ा बलिदान अपने समाज के लिए दिया वो तो हमेशा स्मरणीय रहेगा हमें याद रहेगा संभाजी महाराज को युगो युगों तक लोग याद रखेंगे जो अपने राष्ट्र के लिए दिए और राष्ट्र के लिए मरे धन्यवाद छत्रपति संभाजी महाराज की छत्रपति संभाजी महाराज की छत्रपति शिवाजी महाराज की धर्मवीर संभाजी महाराज की संदीप <णदीव>, संदीप संदीप इकड़े aja aja sobat Mike, udah माइक कुटे माइक माइक कुटे माइक छत्रपति संभाजी महाराज की संभाजी महाराज छत्रपति संभाजी महाराज की जय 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 भवानी छत्रपती संभाजी महाराज की जय भवानी छत्रपती शिवाजी महाराजांचं मोठ्या उत्सवात या ठिकाणी महामहिम राज्यपाल यांच्या हस्ते या ठिकाणी सन्मान होत आहेत तरी सर्वांनी मोठ्या कार्याच्या करता स्वागत करूया आणि या आनंदाच्या क्षणात सर्वजण आपण

उत्साह आनंदाच्या उत्साहात वातावरणात या ठिकाणी हा कार्यक्रम सोहळा पार पडत आहे तरी मोठ्या संख्येने आपण घोषणा देऊया समोर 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 दे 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 शिवाजी की। हरा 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 छत्रपती संभाजी महाराज छत्रपती संभाजी महाराज घोषणा ছ হ্যাঁ পরমেশ্বর ভাব बटन चालू करायचं चा, मग बोलायचं नाही माईक नाही आपलं हे सर्व जा थोड़ा संदीप मागे तो फोटो बी काढत जाणार करायच्या वर तुम्ही फोटो बी क्लिक करत म्हटलं समोर बघा इकडे समोर इकडनं घ्या इकडनं लाईट येतो अरे महाराजांचा चेहरा इकडनं नाही इकडनं घ्या ना इकडनं फक्त येते 还有小嘞？ छत्रपति संभाजी महाराज की जय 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 भवानी छत्रपति शिवाजी महाराज की धर्मवीर छत्रपति संभाजी महाराज की जय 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 भवानी

छत्रपती संभाजीराजे भोसले सरकार यांच्या जयंतीनिमित्त आपल्या महाराष्ट्राचे लाडके आमचे सर्वे सर्वात आदरणीय हरिभाऊजी बागडे नाना महामहिम राज्यपाल राजस्थान हे आज धर्मेश संभाजी महाराज जयंतीनिमित्त वेळापासून वेळ काढून वेळ दिला आणि राजभवन मध्ये धर्मेश संभाजी महाराजांची साजरे करण्याची परमिशन दिली आणि ते स्वतः नारायण उपस्थित राहिले त्याबद्दल मी नानांचे आभार मान परंतु नाना यावेळेस एकच सांगू इच्छितो नाना, ना नाना तुम्ही आता शुभाशी वाजतो म्हणा धर्मेश संभाजी राजे यांच्यावर दोन शुद्ध बोलावेत अशी विनंती करतो एवढी बाईट महाराष्ट्रातून आलेले आणि राजस्थान आलेले उपस्थित सर्व बंधू आणि छत्रपती संभाजी महाराज हे छत्रपती शिवाजी महाराजांचे चरण देऊन ते आपल्याला माहित आहे संभाजी महाराजांचा औरंगजेबाने जो छळ केला खरं म्हणजे संभाजी महाराजांनी जर धर्म बदलला असता तर ता त्यांना कुठलाही त्रास झाला नसता आणि ते राजे म्हणून राहिले आहे पण धर्माभिमानी धर्मवीर असे संभाजी महाराज औरंगजेबाने अक्षरशः हात काढून मारले तुरुमित जीवा काठली और आख पे जो जखम हुई उसमें भी मीट का पानी नमक का पानी छिड़का के उनको बहुत तकलीफ दी थी और उन्होंने औरंगजेब ने यह भी कहा था कि तो मुस्लिम धर्म स्वीकारो और मैं आपको तो माफ कर देता हूं उनके बेटे भी उनको देने को तैयार हुए लेकिन संभाजी महाराज धर्म थे उन्होंने माना नहीं लेकिन उन्होंने औरंगजेब के उन्हें उनके टुकड़े टुकड़े करके नदी में फेंक दी पर जो नदी में फेंके वो जो बहते गए तो बाजू के गांव के लोगों ने उनको पता चला कि ये आदमी के ही टुकड़े हैं। शायद संभाजी महाराज को काट कर यहाँ फेंका होगा फिर उन्होंने सबको टुकड़े जमा किए और वो शिला के आदमी तरीका जा जा वो जाना ठीक रहा वो चिलया और फिर उनकी अंत यात्रा की अंत यात्रा में भी कोई वहां जमीन देने को तैयार नहीं था औरंगजेब के डर से लेकिन एक वहां वहाँ का कोतवाल था वो कोतवाल ने उनकी जमीन दी और वहाँ उनका विधि हो गया और जिन लोगों ने ये सब टुकड़े इकट्ठा करके सिलाई करके उनको अंतिम संस्कार किए तो उसे के चरने उसके चरने भी से बदले उसके चरने भी वहां से बदले पहले जो चरनेम हो गए वो नहीं रहे और उसके थरने, ओ, शुले, शुले, वो, तो के जो टुकड़े उन्होंने सिलाई की थी उसको मराठे में शिवले अच्छा बोलते था तो शिवले नाम उनका पड़ गया अभी वो शिवले और इसी स्थिति में हमारे छत्रपति संभाजी महाराज देश धर्म पर मिटने वाला एक ही शिवा का छावा था शिवा का छावा था महिला